عن سليمان بن سردي رضي الله تعالى عنه قال كنت جالسا مع النبي صلى الله عليه وسلم ورجلان يستبان واحدهما قد احمر وجهه وانتفخت اوداجه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اني لاعلم كلمه لو قالها لذهب عنه ما يجد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ذهب منه ما يجد فقال له ان النبي صلى الله عليه وسلم قال تعوذ بالله من الشيطان الرجيم متفق عليه سلیمان ابن سرد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں موجود تھا، یعنی میں وہاں بیٹھا ہوا تھا کہ دو آدمی آپس میں دست و گریباں ہو گئے، آپس میں لڑنے لگ گئے، لڑائی شروع ہو گئی، چنانچہ ان میں سے ایک کا چہرہ سرخ ہو گیا اور اس کی گردن کی رگیں پھولنے لگی، وانتفخت اوداجہ، اس کی گردن کی رگیں پھولنے لگی۔ غصے میں عام تو نہیں ہوتا ہے چہرہ سرخ ہو جاتا ہے، گردن کی جو رگیں ہوتی ہیں وہ پھول جاتی ہے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے ایک ایسا کلمہ معلوم ہے کہ اگر یہ اس کلمہ کو کہہ دے، یہ شخص جس کو غصہ آ رہا ہے اگر وہ اس کلمے کو کہہ دے تو اس کا غم اور اس کا غصہ دور ہو جائے۔ تو پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ کلمہ بتایا، پڑھ کے بتایا کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لے تو اس کی یہ جو حالت غصے کی ہے، جو کیفیت ہے، یہ دور ہو جائے۔ چنانچہ صحابہ میں سے کسی صحابی نے جا کر اس شخص سے یہ بات کہی کہ حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات فرمائی کہ یہ جملہ اگر تم کہہ دو گے تو تمہاری یہ جو کیفیت ہے غصے کی، غضب کی، یہ ختم ہو جائے گی اور شیطان سے تمہیں پناہ ملے گی۔ گزشتہ ہفتے بھی اسے غصے کے متعلق کچھ باتیں عرض کی تھی کہ غصہ کے اسباب، اس کی کوزز کیا ہے، کس وجہ سے انسان کو غصہ آتا ہے، اس کے کوزز و اسباب بیان کیے تھے، اور ساتھ میں غصے کے دور کرنے کا نبوی علاج کیا ہے، حدیث میں کون سی چیز کے کرنے کا حکم دیا گیا ہے کہ جس کی وجہ سے انسان کا غصہ کافور ہو جائے، دور ہو جائے۔ یہاں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ غصہ جو ہے ایک نفسیاتی چیز ہے، ایک ایموشن ہے۔ انسان کی فطرت اور اس انسان کے نیچر کے اندر یہ چیز رکھی گئی ہے، غصہ انسان کی فطرت کا حصہ ہے، غصہ ایموشن ہے، انسان کا نیچر ہے۔ تو کوئی اگر یہ سمجھے یا کہ یہ سوچے اور یہ چاہے کہ اس کی طبیعت کے اندر سے غصہ بالکل ختم ہی ہو جائے تو یہ تو بالکل غیر فطری بات ہے۔ یہ تو گویا کہ یہ انسان یہ چاہ رہا ہے کہ مرد عورت بن جائے، نہیں۔ غصہ انسان کی فطرت ہے، اس کا نیچر ہے، اس کے اندر سے نکل نہیں سکتا ہے۔ ہاں اتنا ہو سکتا ہے کہ انسان محنت کر کے، مشقت کر کے، اور جو اسباب میں نے کوشش پچھلے ہفتے بیان کیے تھے اس کو سوچ کر انسان اس غصے کا رخ، اس کا رخ انسان صحیح کر سکتا ہے، اس کی وجہ کو صحیح کر سکتا ہے۔ جیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ طبعی طور پر، فطری طور پر جری تھے، بعد میں آپ
अहादीस के अंदर देखेंगे कि जहाँ कितने मौके ऐसे आते थे कि जहाँ कोई बात हज़रत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत के ख़िलाफ़ होती थी, शरीयत के ख़िलाफ़ कोई बात उनको मालूम होती थी, लगता था, तो फौरन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाज़त मांग देते कि अल्लाह के हबीब इजाज़त दीजिए कि मैं इसका सर कलम कर दूँ। हज़रत उमर की फितरत, और बड़े गयूर थे, गैरत वाले थे। इसीलिए तो एक मरतबा हज़रत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी फरमाने लगे कि मुझे जन्नत दिखाई गई, मुझे जन्नत दिखाई गई, और जन्नत के अंदर मैंने एक महल देखा, एक घर देखा, बड़ा ही आलीशान, बड़ा ही खूबसूरत। जन्नत तो है ही खूबसूरत जगह। मैंने पूछा कि ये घर किसका है, तो मुझे बताया गया कि उमर का। मेरा दिल चाहा, मेरा जी चाहा कि मैं उसके अंदर दाखिल हो जाऊं और देखूं कि उमर का घर कैसा है। लेकिन बाद में मुझे उमर की गैरत याद आ गई, उमर की गैरत याद आ गई, इस वजह से मैं उस घर के अंदर दाखिल नहीं हुआ। जब हज़रत उमर के सामने ये बात कही गई तो हज़रत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर कहने लगे, अल्लाह के हबीब, आपके ऊपर भी कोई गैरत कर सकता है, आप पर तो हमारे माँ बाप कुर्बान। लेकिन चूँकि हज़रत बताना ये मकसद ये है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो थे फितरी तौर पर जड़ी थे, उनकी तबीयत में गुस्सा था। तो हुआ क्या, इस्लाम लाने के बाद, नबी के हाथ पर बैअत के बाद, नबी की नबूवत को मानने के बाद हज़रत उमर से गुस्सा निकल नहीं गया। वही गुस्सा जो इस्लाम से पहले नबी के लिए था, अब वही गुस्सा नबी के फेवर में आ गया और मुश्रिकीन के खिलाफ हो गया। तो गुस्से का धारा और उसका रुख बदल दिया, उसका डेस्टिनेशन बदल दिया, गुस्सा तो उसी जगह पर। तो कोई इंसान ये सोचे कि उसकी तबीयत से गुस्सा निकल जाए तो ये तो नहीं हो सकता। हाँ, मेहनत, मशक्कत, मुजाहदे और जो मैंने असबाब बयान किए थे कि अल्लाह ताला की अजमत को सोचे कि अगर मेरे अंदर इतना गुस्सा है तो अल्लाह के गुस्से का क्या आलम होगा, अल्लाह के गुस्से का क्या आलम होगा कि जिसने पिछली बड़ी बड़ी ताकतवर कौमों को हलाक करके रख दिया, आन के आन हवा के जरिए, मच्छरों के जरिए, परिंदों के जरिए। इंसान, और ये वाक्य तुमने बताया था कि बहुत ही मुजर्रब है, इंसान को गुस्सा आए अगर इंसान इस बात का इस्तेहजार करे फौरन गुस्सा ख़त्म होना शुरू हो जाता है, दब जाता है। अल्लाह की ताकत को सोचे, अल्लाह के गुस्से को सोचे। और मैंने अबू मसूद अंसारी का वो वाक्य भी बयान किया था पिछले हफ्ते। तो गुस्सा तो इंसान की तबीयत में रहेगा, लेकिन शरीयत हमें ये बताती है कि जब इंसान को गुस्सा आए तो गुस्से में ना इफरात होना चाहिए ना तफरीत होनी चाहिए, ना इफरात होना चाहिए ना तफरीत होनी चाहिए। तफरीत का मतलब ये है कि इंसान का गुस्सा बिल्कुल ही इतना दब जाए, इतना ही ख़त्म हो जाए कि गैरत नाम की कोई चीज़ ही उसके पास बाकी ना रहे। उसके सामने उसकी माँ बेटी को कोई कुछ कह रहा है, उसके सामने शरीयत के अहकाम को पामाल किया जा रहा है, उसके सामने गैर शरीय चीज़ें की जा रही है और कि उसे गुस्सा ही ना आए, तो ये तफरीत है। जब इंसान का गुस्सा बिल्कुल मान पड़ जाता है, उसको कभी गुस्सा ही नहीं आता। इसलिए इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि अगर किसी इंसान को गुस्सा दिलाया जाए और उसे गुस्सा ना आए तो वो गधा है, वो गधा है। क्योंकि अभी उसके अंदर और जानवर के अंदर कोई फर्क ही बाकी ना रहा कि जब उसका गुस्सा ही खत्म हो गया। तो शरीयत ने तफरीद से भी मना किया और शरीयत ने इफराद से भी मना किया। इफराद का क्या मतलब, यानी इंसान जितनी जायज हद है वहां तक तो ठीक है, लेकिन सारी हदूद को फलांग कर, सारी हदूद की सारी बाउंड्रीज को क्रॉस करके इंसान अपना गुस्सा अप्लाई कर दे, अपने गुस्से के ऊपर अमल कर ले, इंतकामी कार्रवाई शुरू कर दे, तो ये भी शरीयत ने मना किया।
गुस्सा करे लेकिन इफराद भी ना हो, तफरीद भी ना हो, बिल्कुल ख़त्म भी ना हो जाए और इतना भी ना हो कि किसी के ऊपर जुल्म हो जाए, किसी के ऊपर जुल्म हो जाए। इसीलिए कुरान ने बार बार ऐसे लोगों को सराहा है, ऐसे लोगों की तारीफ की है। والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون, कि जो लोग गुनाहों से बचते हैं, बुराई और हराम कार्यों से बचते हैं, फहश बातों से बचते हैं, फरमाया कि وإذا ما غضبوا هم يغفرون, जब उनको गुस्सा आता है तो माफ करने वाले होते हैं, नरम रवैया करने वाले होते हैं, हिल्म बुद्धबारी से काम लेते हैं। ये कुरान ने और हदीस पाक के अंदर भी ऐसे लोगों की तारीफ की गई। फरमाया कि मा नकसत सदकतुम मिन मालिन वमा ज़ादल्लाहु अब्दन बिअफ्विन इल्ला इज़्ज़, कि सदके से माल कम नहीं होता है, इंसान जितना सदका करेगा माल कम नहीं होगा। इसलिए अताउल्ला शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, जो इस उम्मत के बहुत बड़े खतीब गुजरे, अल्लाह ने खिताबत का बयान का बड़ा ही मलका अता फरमाया था। उनके मुतालिक लिखा है कि उनके बहुत ही कम बयान होते थे जो एक एक घंटे के होते थे। उनके जो अक्सर बयान होते थे वो तो इशा के बाद से शुरू होते थे और फजर तक चलते थे, और मजमे में से किसी की मजाल नहीं होती थी कि वहाँ से उठ जाए। छः छः घंटे, पाँच पाँच घंटे में अल्लाह ने ऐसा मलका दिया था। तातल्ला शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के मुतालिक ये जुमला मंसूब किया जाता है, वल्लाहु आलम कहाँ तक सच है, इसका कोई हवाला तो नहीं मिला। फरमाते थे कि मैंने दो आदमियों को तलाश किया, मुझे नहीं मिले। मैंने दो आदमियों को तलाश किया, मुझे नहीं मिले। फरमाया कि एक वो आदमी कि जिसने अल्लाह की राह में माल खर्च किया हो और वो गरीब हो गया, जिसने अल्लाह के नाम पर माल खर्च किया हो और वो गरीब हो गया, और दूसरा वो शख्स कि जिसने किसी पर जुल्म किया और वो अल्लाह की पकड़ से बच गया। मैंने दो आदमियों को तलाश किया, मुझे नहीं मिला। तो हदीस पाक में ही फरमाया गया है कि सदके से माल कम नहीं होता है, और फरमाया कि वमा ज़ादल्लाहु अब्दन बिअफ्विन इल्ला इज़्ज़, कि कोई इंसान माफ़ी से काम लेगा, अपने गुस्से को दबाएगा और माफ़ करने की सिफत अपनाएगा तो क्या होगा? फरमाया कि उसकी इज्जत बढ़ेगी, उसकी इज्जत बढ़ेगी। और फरमाया कि वमा तवाज़ा अहदुन लिल्लाहि इल्ला रफ़अहुल्लाह, जो अल्लाह के लिए, इसलिए नहीं कि लोग ये बातें करें, लोग मेरी तारीफ़ करें कि भाई इसके अंदर तो बड़ा सब्र है, इसके अंदर तो बड़ा हिल्म है, इसके अंदर तो बड़ा पैशन है, उसके पास सब्र से काम लेते, नहीं, इसलिए अल्लाह के लिए किसी इंसान ने अपने आप को झुका दिया, अल्लाह के लिए झुका दिया, तो फरमाया कि क्या होगा? अल्लाह उसको इज्जत अदा फरमाएगी। और ये नबी की बात है, नबी का फार्मूला है कि जो तवाज़ु करेगा, इंसान झुका, दुनिया उसको जलील करना चाहती है, तू क्या जलील करेगा, नहीं, फरमाया कि अल्लाह के लिए जो अपने आप को झुकाएगा, छोटा बनाएगा, तवाज़ु करेगा, अल्लाह लोगों के दिलों में उसकी इज्जत डालेगा। हजरत वाला मोहम्मद हसन गंगोई रहमतुल्लाह अलैह के सवाने में ये लिखा है कि एक मरतबा वो अपनी मस्जिद के अंदर दस पढ़ा रहे थे, बुखारी का सबक हो रहा था, ये तवाज़ु के ऊपर से बात याद आ गई, सबक पढ़ा रहे थे बच्चों, और सबक हो रहा था कि अचानक वो सहन जो होता है ना, कोर्टयार्ड जिसको हम कहते हैं, तो हमारे यहाँ यहाँ के कोर्टयार्ड तो बंद होते हैं, और वहाँ के कोर्टयार्ड जो खुले होते हैं, सहन वगैरह खुले होते हैं, तो हज़रत वहाँ बैठ के सबक पढ़ा रहे थे, और सबक के दौरान बारिश शुरू हो गई, सबक के दौरान बारिश शुरू हो गई। अब सारे तलबा अपनी अपनी किताबें लेने लग गए, भाई
बारिश गिर रही है, किताबें भीग जाएगी, किसी ने एक किताब उठा ली, किसी ने दो उठा ली, इस तरह, और टिपाई वगैरह जो थी, बेंच वगैरह उठे उठा उठा कर लेकर। लेकिन हजरत वाला गंगोई रहमतुल्लाह अलैह को देखा गया कि वो तलबा के चप्पल को समेट रहे थे, तलबा के जूतों को ले रहे थे, उठा उठा कर रख रहे थे कि कहीं तलबा के जूते न भीग जाए। ये वो तवाजु था इनका कि जो अल्लाह के लिए तवाजु करेगा अल्लाह उसको उठाएगा। तो हदीस से पता चलता है कि गुस्से के अंदर न इफरात होना चाहिए न तफरीत होना चाहिए। इसलिए अहयाउल उलूम के अंदर ये बात लिखी हुई है कि हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने एक मरतबा अरावा बिन औस से ये पूछा कि तुम अपनी कौम के सरदार कैसे बन गए, तुम अपने कौम के सईद सरदार अमीर कैसे बन गए, अमारत तुमको कैसे मिल गई, लीडरशिप कैसे मिल गई तुमको। तो फरमाया अमीर मोमिनीन हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कह रहे हैं, फरमाया कि मेरे अंदर कुछ चीज़ें हैं जिसको मैं करता हूँ, मैं उस कौम के जाहिलों से एराज़ करता हूँ, इग्नोर करता हूँ, उनकी तरफ से मुझे कुछ चीज़ें पहुँचती है, अच्छी भी होती है बुरी भी होती है, अच्छी पर अल्हम्दुलिल्लाह कहता हूँ, बात चीज़ें जो नागवार होती है, दिल को ठेस पहुँचाने वाली होती है, तो उसे मैं एराज़ करता हूँ, कहता हूँ कि दिल से कोई इस तरह से मना लेता हूँ कि अल्लाह ने मुझे तो इल्म दिया है, मैं समझदार हूँ, इसके पास समझ नहीं हूँ ऐसी बातें करेगा ही, जब समझ ही नहीं उसके पास तो ऐसी ही बातें करेगा, तो मैं उस कौम के जाहिलों से एराज करता हूँ। दूसरी सिफत मेरे अंदर ये है कि उस कौम के मांगने वालों को मैं देता हूँ, जब वो कौम मेरे पास ज़रूरत के वक्त आती है, अपनी ज़रूरत को मेरे सामने लेकर आती है कुछ ले मांगने के, और वो जायज़ होती है और मैं उनकी मदद कर सकता हूं तो मैं मना नहीं करता हूं, मैं उनको देता हूं। और तीसरी चीज ये है कि जब कभी उनको मेरी हाजत होती है, मेरी जरूरत होती है, फिजिकली हो या और किसी तरीके से हो, इल्मी जरूरत हो, तो मैं वहां उनकी मदद के लिए पहुंच जाता हूं, मैं उनकी मदद के लिए पहुंच जाता हूं। तो इस ये जो चीजें हैं, इस चीज ने मुझे सरदार बना दिया, इस कौम का लीडर बना दिया। तो गया के अल्फाज़े दिगर वो ये कह रहे हैं कि लीडर के अंदर ये क्वालिटीज़ भी होनी चाहिए, ये सिफात भी होनी चाहिए, जो इंसान ये चाहता हो कि वो कौम का लीडर बने तो उसके अंदर ये चीज़ें भी होनी चाहिए कि वो मांगने वालों को अता करे, उनकी ज़रूरतों में उनके काम आए। और फिर वो अजीब बात फरमाते हैं, ये अराबा इब्न औस फरमाते हैं कि जो मेरी तरह करेगा, यानी ये जो मेरी तजर्बे वाली बातें हैं, जो इसके ऊपर अमल करेगा अल्लाह उसको भी लीडर बनाएगा, अल्लाह उसको भी अमीर बनाएगा, अल्लाह उसको भी अमारत अदा फरमाएगा। और फरमाया कि जो मुझसे बेहतर तरीके से करेगा वो मुझसे बड़ा लीडर बनेगा रज़ी अल्लाह तआला। तो इसके अंदर भी ये बात कही गई कि जो जाहिलों की बातों से एराज करके बजाय कि उनका अंतर रद्द अमल करे और अपने आप को आपे से बाहर निकाल कर कोई एक्शन ले, अपने गुस्से को अप्लाई करे, वो उनको बस उनके हाल पर छोड़ देते हैं। इसीलिए आप अलैहिस्सलाम ने, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनु कैस से ये फरमाया था, हदीस में आता है कि बनु कैस से आप ने फरमाया था कि तुम्हारे अंदर दो क्वालिटीज ऐसी हैं, दो सिफात ऐसी हैं, कबीले वाले थे बनु कैस, उनसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि तुम्हारे अंदर दो सिफत ऐसी है, दो क्वालिटी ऐसी है कि जिसे अल्लाह और उसके रसूल पसंद फरमाते हैं, अल्लाह उसके रसूल पसंद फरमाते हैं। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो दो चीजें क्या है, फरमाया कि एक संजीदगी है, वकार और ओ है, और दूसरा हिल्म, बुर्दबारी, पेशेंस, सब्र, कि तुम्हारे साथ कोई अगर बुराई का मामला करता है तो तुम जल्दी उसका रद्द अमल तुमसे देखने को नहीं मिलता है, तुम सब्र करते हो, उसको जाने देते हो। तो कहा कि ये दो चीज़ें ऐसी हैं जिसे अल्लाह ताला पसंद फरमाते हैं।
तो गुस्से का पीने, गुस्से के पीने का जहाँ कुरान के अंदर हुक्म दिया गया है वहाँ हदीस के अंदर भी उसकी फजीलत आई है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कयामत के दिन एक आवाज़ लगाने वाला आवाज़ लगाएगा, एक मुनादी आवाज़ देगा। क्या आवाज़ देगा कि फजीलत वाले लोग कहाँ पर हैं, वर्च्यू वाले और फजीलत वाले लोग कहाँ पर हैं। तो एक जमात उठेगी, एक ग्रुप उठेगा, बंच ऑफ द पीपल, एक बड़ी जमात उठेगी और जल्दी जल्दी जन्नत में चली जाएंगी, जल्दी जल्दी जन्नत में चली जाएंगी। अब फरिश्ते पूछेंगे, जब ये देखेंगे फरिश्ते मंजर देखेंगे कि भाई ये लोग तो उठ के जन्नत में जा रहे हैं बगैर हिसाब किताब के, तो उनसे पूछेंगे तुम्हारी फजीलत कौन सी है। जब ऐलान हुआ था कि फजीलत वाले लोग कहां पर है, तो उठ के ये लोग चले गए, तो कहेंगे तुम्हारे अंदर कौन सी फजीलत थी, कौन सी तुम्हारे बात, तुम्हारे अंदर कोई खास बात है जो दूसरों के अंदर नहीं है। तो वो लोग कहेंगे कि हमारे अंदर ये बात है कि जब हम पर जुल्म होता था तो हम सब्र करते थे, जब हमारे साथ जुल्म होता था हम सब्र करते थे, जब हमारे साथ कोई बुराई करता था तो हम उसे माफ करते थे, और जब हमारे साथ कोई जहालत का मामला करता था, कोई नादानी का मामला करता था, तो हम उसको इग्नोर कर देते थे, उसे बुर्दबारी और संजीदगी से काम लेते थे कि भाई इसके अंदर तो समझ नहीं है, वो तो कह ऐसी ही बातें करेगा। तो इस चीज ने हमको ये फजीलत अता फरमाई कि आज हम जन्नत में जा रहे हैं। तो बात ये चल रही थी, हदीस के अंदर बताया गया है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गुस्सा आया तो औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ो, कि दो आदमी झगड़ रहे थे, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं ऐसा जुमला जानता हूँ कि अगर वो कहेगा तो उसका जुमला, उसका गुस्सा जो है काफूर हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ो। और सवाल ये होता है कि जैसे कि मैंने कहा कि गुस्सा एक फितरी चीज़ है, एक नेचुरल चीज़ है, तभी चीज़ है, तो इंसान की तबीयत से निकल तो नहीं सकती है, इस क्वालिटी को हम बिल्कुल निकाल नहीं सकते, दबा सकते हैं। सवाल ये होता है कि जो बुजुर्गान किराम होते हैं, अल्लाह वाले होते हैं, औलिया अल्लाह जो होते हैं, नेक लोग जो होते हैं अल्लाह के, जब उनके सामने कोई नादानी की जाती है तो क्या उनको गुस्सा नहीं आता, वो बहुत कम देखने को मिलता है। वो क्या चीज होती है कि जो उनको गुस्से से रोकती है, वो क्या चीज होती है जो उनको गुस्से से रोकती है। तो उसके बारे में उलमाए किराम ने लिखा है कि असल में जो औलिया अल्लाह जो होते हैं, बुजुर्गान किराम जो होते हैं, उनका दिल जो होता है ना, किसी उससे भी बड़ी चीज के अंदर मशगूल होता है, तो वो ऐसी छोटी छोटी चीज़ों के अंदर तवज्जो नहीं देते। उनका दिल जो होता है ना, वो आखिरत की तरफ होता है, अल्लाह की आजमत, किबरिया, बड़ाई उनके दिल में हर वक्त, अल्लाह की ज़ात का इस्तेहज़ार उनके दिल में हर वक्त होता है, तो उसकी तरफ वो तवज्जो ही नहीं देते। आप घर से मस्जिद को आए हैं, अगर आपसे कोई पूछे कि भाई बीच में कोई वो चिप शॉप खुली हुई थी, तो कहा कि पता नहीं, क्योंकि आपकी जो पूरी तवज्जो है वो तो मस्जिद की तरफ है, आपका वो मकसद ही नहीं है कि भाई मैं रास्ते में जाऊं तो ये देखता हुआ जाऊं कि वो खुला है कि ये बंद है, कि ये उसमें हाफ प्राइस है कि नहीं है, वो आपकी तवज्जो ही नहीं है उसकी तरफ, आप सीधे आ गए। तो यही उन बुजुर्गों का हाल होता है कि जब कभी उनके साथ ऐसी नादानी का मामला किया जाता है तो उसकी तरफ तवज्जो ही नहीं देते, क्योंकि उनका जो दिल होता है वो उससे भी एक अहम और बड़ी चीज के अंदर मशगूल होता है। चुनांचे रबी इब्न खैसम रहमतुल्लाह अलैह को किसी ने गाली दी, तो गाली का नतीजा तो ये होना चाहिए कि वो भी गाली देते, कम से कम रद्दअमल होता है कि उनके चेहरे पर गुस्सा होता, गुस्सा आता।
तो उन्होंने बड़ी संजीदगी, वक़ार और पेशेंस के साथ ये बात फरमाई कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तेरी बात सुन ली है, तूने जो मुझे गाली दी है अल्लाह ने तेरी बात सुन ली है। अहयाउल उलूम के अंदर ये बात लिखी हुई है, फरमाया कि जन्नत के रास्ते के अंदर एक दुश्वार, एक बहुत ही मुश्किल और हार्ड ब्रिज पुल सिरात आता है, एक घाटी आती है, एक वैली आती है जो बहुत ही मुश्किल है। तूने जो बात कही अल्लाह ने तेरी बात सुन ली है। फरमाया कि अगर मैं उस घाटी से निकल गया, उस पुल सिरात से मैं निकल गया, अच्छी तरीके से मैं पास हो गया और जन्नत में चला गया, तो तेरी गाली से मुझे कोई नुकसान नहीं होगा, तेरी गाली से मुझे कोई नुकसान नहीं होगा। और फरमाया कि अगर उस घाटी के अंदर मैं फंस गया, मैं पकड़ा गया, मेरा हिसाब किताब हो गया और अगर मुझे जहन्नम में झोंक दिया गया, तो तूने एक गाली दी है, अगर मैं जहन्नम में चला गया तो तेरी एक गाली मेरे लिए कम है, तो 100 गाली दे मुझे, मैं तेरी गालियों का मुस्तहिक हूं। तो ये बात होती है कि बुजुर्गाने किराम जो होते हैं उनकी जो तवज्जो होती है, अल्लाह वाले जो उनकी तवज्जो कहीं और होती है, वो हर चीज के अंदर मुस्बत पहलू निकालते हैं। इन ऐसी चीजों के पास इनके लिए वक्त नहीं होता है, क्योंकि उनको ये पता होता है कि गुस्सा जो है ये मामले को और बढ़ाता है, मामले को और बढ़ाता है, गजब को और बढ़ाता है। वहब इब्ने मुनब्बह, उनकी लंबी रिवायत है, कहा उस रिवायत के अंदर एक राहिब था पिछले ज़माने में, राहिब जो ईसाइयों का जो जिसको हम बड़ा आलिम होता है, जो उनके यहाँ जो ये चीज़ें होती है कि वो अपनी लिविंग जहूद होती है, डेली लाइफ होती है, वो छोड़कर किसी पहाड़ में चले जाते हैं, जंगल में चले जाते हैं, वहीं पर वो इबादत करते रहते हैं, वर्शिप करते रहते हैं। तो एक राहिब था जो जंगल में इबादत किया करता था, उस रिवायत का हिस्सा है। शैतान ने आकर उनको वरगलाने की कोशिश की, बहकाने की कोशिश की कि वो यहाँ से छोड़ के चले जाएं, यहाँ से उठ के चले जाएं। लेकिन शैतान अपनी काम कोशिश में कामयाब नहीं हुआ, बहुत कोशिश की शैतान ने लेकिन कामयाब नहीं हुआ, उनको बहका नहीं सका। बिलआखिर शैतान ने अपने आप को जाहिर कर दिया कि भाई मैं शैतान हूँ, मैंने तुम्हें गुमराह करने की कोशिश की लेकिन मेरी कोशिश कामयाब नहीं हुई। तो जो राहिब थे उन्होंने पूछा, एक बात पूछी उनसे, कहा कि मुझे ये बात बताओ कि वो कौन सी चीज है जिसको तुम इंसानों के अंदर से इंसानों के खिलाफ इस्तेमाल करते हो, वो कौन सी चीज है कि जिस वक्त तुम इंसान को बहुत ही आसानी से कंट्रोल कर सकते हो, उसको काबू कर सकते हो, और तुम्हारी कही हुई बात जो तुम चाहते हो शैतान से कहने की, जो तेरी बात है जो तू उससे कहलवाना चाहता है, जो उससे तू करवाना चाहता है, तो वो कौन सा मौका होता है कि तू बहुत ही आसानी से उसको कंट्रोल कर सकता है। तो शैतान ने कहा कि जब इंसान गुस्से के अंदर होता है तो मैं बहुत ही आसानी से उसको कंट्रोल कर सकता। ये गुस्से की नहुसत है कि जिसमें हर इंसान इंडिविजुअली भी और आलमी और ग्लोबली और नेशनल लेवल के ऊपर, बल्कि अपने खुद अपने माशरे के अंदर इंसान खुद सोचे इस बारे में कि गुस्से से कितने कितने घर टूटते हैं, वालिदैन के औलाद के साथ, मियां बीवी के, रिश्तेदारों के साथ, आपस में कम्युनिटी के अंदर, ये वो चीज़ होती है जो तोड़ के और बिखेर के रख देती है इंसान। तो इस हदीस का तर्जुमा मैंने कर दिया कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसको मैंने पिछले हफ्ते भी बयान किया था कि औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम है, क्योंकि गुस्सा शैतान की तरफ से है, शैतान की तरफ से है। इसी वजह से इंसान की आँखों में शैतान आग से बना हुआ है,
इंसान की आँखों में सुर्खी आ जाती है, उसकी रंगें फूलने लगती है, बदन उसका गर्म हो जाता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो मैं पिछले हफ्ते बयान करके आया हूँ कि वो कुछ इलाज ये है कि वज़ू वगैरह करना भी है, उनमें से एक इलाज ये भी है कि जैसे ही इंसान को गुस्सा है आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़े, उसके अंदर कुछ बातें और भी हैं इंशाअल्लाह, उसको अगले नशिस्त के अंदर इंशाअल्लाह अज़ीज़ बयान किया जाएगा। अल्लाह कई बातों पर मुझे भी हम तमाम को अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। दूसरे पढ़ लीजिए। सुभान अल्लाह व बिहमदिही, सुभानक अल्लाह।